बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आप बना रहे हैं एक खास किस्म का कहवा, खांसी, रेशा और गले दर्द के लिए, जो कि एक हफ्ते से मैं खुद आजमा रही हूँ और बच्चों को भी दे रही हूँ। पाँच से 6 टुकड़े मलट्ठी, ये पूरा 2 किलो पानी है। 4 टुकड़े दालचीनी, ये मैं 2-3 दिन का इकट्ठा बना के रख रही हूँ। 2 अदद बड़ी इलायची, 2 अदद छोटी इलायची, 10 दाने काली मिर्च के और 4 अदद लौंग। मुनक्का 10 से 12 दाने, इसके आप बीज निकाल लें, ये वाले बीज। ये सारी चीजें आपको किसी पंसार की शॉप से मिल जाएंगी। अब आप इसको इतना उबालें कि 1 किलो पानी बच जाए। इसको ढांप के आप 15 से 20 मिनट के लिए बॉयल करें। तो पानी खुश्क हो गया है, कहवा हमारा तैयार है। अब इसको एक कप में डालने लगे हैं। चूल्हा बंद कर देंगे। ये कुछ इस तरह का कलर आएगा। अब चाहें तो आप इसमें सिर्फ शहद डाल के पी सकते हैं, लेकिन मैंने 5 चम्मच शहद और 3 चम्मच अदरक का रस मिला के रखा हुआ है। 1 छोटा टीस्पून डाल के इसमें पियेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज।